हेलो बच्चों, वेलकम टू अनदर चिंटू एडवेंचर। एक्चुअली हुआ क्या एक बार कि चिंटू जो है वो स्कूल तो गया, लेकिन लंच ब्रेक में उसकी टीचर ने देखा कि बाकी बच्चों की तरह चिंटू ने अपना लंच बॉक्स नहीं खोला, उसने कुछ खाया नहीं। तो मैम थोड़ी सी क्यूरियस हुई और उन्होंने चिंटू से जाके पूछा, चिंटू, वेयर इज योर लंच बॉक्स बेटा? तुम्हारा लंच बॉक्स कहाँ है? चिंटू ने मन छोटा करते हुए कहा, मैम, एक्चुअली माय मदर वाज बिजी दिस मॉर्निंग एंड शी फॉरगॉट टू पैक माय लंच। ओके, कि मेरी मम्मी सुबह में थोड़ी बिजी थी और वो मेरा लंच पैक करना भूल गई। मैम ने कहा, ओके बेटा, दैट हैपेंस समटाइम्स, कभी कभी ऐसा हो जाता है। डोंट वरी, टुडे वी विल हैव आवर लंच टुगेदर। तो फिर मैम ने अपना लंच निकाला और उसी में से उन्होंने चिंटू के साथ भी शेयर किया। दोनों ने मजे से वो खाना तो खाया, लेकिन थोड़ी सी भूख मैम की भी रह गई, चिंटू भी जो है वो थोड़ा सा भूखा रह गया। अब छुट्टी के बाद जब चिंटू घर पहुंचा तो उसके पेट में चूहे कूद रहे थे, वही इंकी। अब चिंटू ने घर का दरवाजा खोला और जैसे ही लेकिन उसने दरवाजा खोला, जबरदस्त खुशबू उसके नाक में गई। चिंटू ने मन ही मन सोचा और तभी मम्मी जो है उसके सामने में थाली में खाना लेकर आई। मजेदार पराठे और टेस्टी टेस्टी पनीर की सब्जी थी उसमें। चिंटू ने भी फटाफट हाथ धोया, कुल्ला किया और खाने पे टूट पड़ा। उसने पराठा लिया, पनीर लिया, उसे मुंह में डाला और चबाते हुए उसने कहा, वेल, चिंटू को खाना मजेदार लगा, है ना? और हमें कौन सा साउंड मिला आज के लेसन के लिए? कौन सा साउंड? लेट्स प्रैक्टिस वंस मोर। फिर से लिख के देखिए तो इसे। वेरी गुड। अब हम लोग क्या करेंगे, तो हम उन चीजों का नाम लेंगे जो कि म साउंड से शुरू होते हैं। मैन, मास्क, मैट, मॉम, मॉप, monkey, milk, meat, mouse, mud। आप भी इसको पढ़ने की प्रैक्टिस कर रहे हैं ना मेरे साथ? चलिए दोबारा एक बार करें क्या? मैन, mask, mad, mom, mop, monkey, milk, meat, mud, mouse। ग्रेट। अब चलिए हम लोग जो है इस म साउंड पर जो है एक गाना भी सुन ले। राइट, वी आर गोइंग टू लिसन द म राइम। Mouse. The mom and the dad make many meals. The mom and the dad make many meals for their hungry children. ग्रेट। अब इस राइम को हम दोबारा बाद में सुनेंगे, लेकिन उससे पहले म साउंड को लिखने की प्रैक्टिस भी तो कर ले हम लोग, वो भी तो जरूरी है ना। सो हाउ विल यू राइट द म साउंड? यस, ओके। म म फिर से पढ़े। अब हम लोग कुछ वर्ड की प्रैक्टिस करें दैट हैव म साउंड इन इट। पढ़िए तो। ए मैन, म ए मैन, म इ मिस, इ हिम। फिर से पढ़िए तो। ए मैन,
man, miss, him। इस बार आप लोग फिर से मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करिएगा। आई विल गो स्लोअर दिस टाइम। ए मैन, मैन, मिस, हिम। ग्रेट। अब चलिए हम लोग इसको लिखने की प्रैक्टिस करें। लेट्स स्टार्ट। आप भी लिखिएगा मेरे साथ साथ नोटबुक में। गुड। अब कुछ और सॉन्ग्स की भी प्रैक्टिस कर ले राइटिंग की। लिखिए ए ए ग्रेट। चलिए आप लोगों ने काफी बढ़िया काम किया है। अब एक बार हम लोग फिर से उन ऑब्जेक्ट्स का नाम पढ़ेंगे जिनके नाम के शुरू में कौन सा साउंड होगा? सॉरी, साउंड। ओके, मैन, mask, mad, mom, mop, monkey, milk, meat, mud, mouse। ओके, चलिए अब हम लोग फिर से ये सॉन्ग सुने और इस लेसन को खत्म करेंगे। The mom and the dad make many meals. The mom and the dad make many meals for their hungry children. ग्रेट। चलिए अब इस प्रैक्टिस के साथ ही आपका ये लेसन ओवर होता है एंड आई एम श्योर आप सभी ने बढ़िया से ये साउंड सीख लिया है ना? ओके।